हेलो एवरीवन वेलकम टू आवर न्यू एपिसोड। तो फ्रेंड्स आज मु अच्छी काशीपुर रे आउ एक्चुअली फ्रेंड्स काशीपुर ना गोटे वाटरफॉल अच्छी जहाँकि काशीपुर बहुत ही फेमस अच्छी आ से वाटरफॉल ना हो चेरकोटा वाटरफॉल। तो फ्रेंड्स आज बर्तमान आम जा चेरकोटा वाटरफॉल देखा ऑलरेडी फ्रेंड्स मु काशीपुर अच्छी आ भाई काशीपुर एत ठंडा मुझे एक्सपेक्ट कर एत ठंडा थी बोलिकी आ मुझे एक्चुअली स्वेटर फुटर नहीं कि आसनी भाई आमती नॉर्मल टी शर्ट आसी तो प्रबल ठंडा लगुच। जदि आपने शीत मास टाइम काशीपुर आसुना ना भाई दिन बेले भी स्वेटर पिंधि ही आसतु। आउ बर्तमान फ्रेंड्स आम जा से वाटरफॉल को से वाटरफॉल टी फ्रेंड्स काशीपुर मार्केट रू फ्रेंड्स आपको पड़ो 7-8 किलोमीटर देन रायगड़ा रू काशीपुर फ्रेंड्स आपको 70 किलोमीटर पड़ो। तो फ्रेंड्स चलतु जा से वाटरफॉल को। तो फ्रेंड्स यू चेरकोटा वाटरफॉल आ 2 किलोमीटर तो एपट साइड रास्ता जा फ्रेंड्स। तो गाइस फाइनली आम आसी पहुँच सारी चेरकोटा वाटरफॉल पाख को। आउ बैक साइड फ्रेंड्स आप देखिपे यहाँ हूँ एंट्रांस चेरकोटार आउ जा फ्रेंड्स चेरकोटा वाटरफॉल पाख जा आप देखी वाटरफॉल केमती अच्छी कौन आउ यहाँ एक्चुअली फ्रेंड्स स्पेशली ना काशीपुर पिकनिक स्पॉट एटा फ्रेंड्स माने बहुत गुड़ा लोक ना ये पिकनिक आसती आउ प्रति वर्ष न्यू ईयर तो भाई ये पूरा भिड़ लगी रुहे भाई पिकनिक। फ्रेंड्स एक्चुअली ये प्लेस को ना बहुत गुड़ा लोक पिकनिक आसती आज देखो फ्रेंड्स केते गाड़ी छिड़ा ये सब पिकनिक ही आसचंती। तो जीवा चलतु वाटरफॉल पाख को। तो फ्रेंड्स फाइनली आम पहुँच जाइए वाटरफॉल पाख को। आ फ्रेंड्स मो सामने अच्छी चेरकोटा वाटरफॉल आप देखिपारे फ्रेंड्स बहुत छोट वाटरफॉल किंतु बहुत ही क्यूट लगुच कहीं माने नेचर भितर ये वाटरफॉल अच्छी से ना बहुत ही भल लगुच। आउ ता साइड रे फ्रेंड्स वाटरफॉल साइड रे ही शिव मंदिर गोटे अच्छी तो आप देखिपारे शिव मंदिर छोटिया था गोटे बड़ा बना बर्तमान। तो फ्रेंड्स आपको यही झरणा साइड रे फ्रेंड्स आपको ये गोटे शिवलिंग देखा मिल देखो फ्रेंड्स
ये अच्छी गोटे छोटिया शिवलिंग अच्छी आठी बाबा पूजा भी पाँच भगवान शिव पूजा पाती ऑलरेडी फ्रेंड्स एवं दीप लगे जाइए तो फ्रेंड्स बहुत सुंदर लगुच कहीं वाटरफॉल पाखे ही ये ठाकुर जो जगह अच्छी बहुत ही सुंदर लगुच आ फ्रेंड्स यही मंदिर केवे हे कि फ्रेंड्स मंदिर जेबे हो फ्रेंड्स ये मंदिर को थे आसवा बहुत ही सुंदर लगुच ये वाटरफॉल पाखे ये मंदिर अच्छी से फ्रेंड्स बहुत सुंदर लगुच आ फ्रेंड्स यहाँ देखो वाटरफॉल माने फ्रेंड्स एक्चुअली दीटा ही धार पड़े ये गोटे धार से गोटे धार आई थिंक वर्षा मास टाइम टे अधिक आसी थाईपे कि बर्तमान तो फ्रेंड्स दीटा ही धार देखा मत आ पानी भी एते ना नॉर्मली पानी आसुची तो बहुत सुंदर लगुच आ यार नेचर तो फ्रेंड्स एक नंबर ये ऊपर देखो फ्रेंड्स पूरा केते सुंदर लगुच ये प्लेसटा आ एक्चुअली बहुत गुड़ा लोक ना पिकनिक आसछंती तो फ्रेंड्स फाइनली आम यू बाहर आउ फ्रेंड्स आपन को यही वाटरफॉल टी केमती लगला मत कमेंट जनातु आ फ्रेंड्स यही वाटरफॉल को जो आप आसवा चाहते फ्रेंड्स आपको प्रथम रायगड़ा रू आसवा पड़ो काशीपुर जहाँकि 71 किलोमीटर देन फ्रेंड्स काशीपुर फ्रेंड्स यही वाटरफॉल ना 6 ରୁ 7 किलोमीटर भितर पड़ो बेसी नुहे आउ स्टार्टिंग रे ही फ्रेंड्स आपको बोर्ड देखा मिल जो लिखाई चेरकोटा वाटरफॉल बोलिकी तो बर्तमान फ्रेंड्स आम टोटाल बुली सारी भाई बहुत ही माने बड़ प्लेस ना छोट प्लेस टी किंतु कौन पिकनिक ना पूरा परफेक्ट अच्छे प्लेस टी आउ फ्रेंड्स पछाड़े आप देखु यहाँ हूँ फ्रेंड्स चेरकोटा ना बहुत सुंदर अच्छी भाई तो फ्रेंड्स चलते ये बर्तमान बाहर आम एक्चुअली फ्रेंड्स आम 70 किलोमीटर जर्नी करके आसचु तो बर्तमान आम फटाफट घर को जावा कहीं बहुत लेट हो गलानी तो फ्रेंड्स आज वीडियो को ये एंड करवा जब वीडियो भल लगी लाइक कमेंट शेयर करूँ चैनल जब नुआ आसती सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाई रखु फ्रेंड्स तो देखा आउ गोटे ब्लॉग रे आज पाई बाय बाय।